अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं माशाल्लाह जी। शौक़ करें डेरे का। ये एक दोस्त है हमारे, उनके डेरे पे आया हूँ मैं। ये जी शौक़ करें माशाल्लाह। माशाल्लाह ये बुरी टाइप जगह है, बहुत ठंडी, बहुत ही ठंडी होती है ये। इन जानवरों के लिए बनाई हुई है और अल्लाह भाई के दरबार में बरकत दे। बड़ी प्यारी जगह है। दूध वाली भैंसें भी रखी हैं इनके पास, कुछ गाय बैल भी हैं थोड़ी बहुत माशाल्लाह से। मैंने बोला आप भाइयों का भी शौक़ करवा दूँ, तो ये शॉर्ट वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए।